अब तो मैं और तुम्हारे साथ नहीं रह सकती। मैंने तुम्हें कब से कहा हूँ एक कार खरीद के दो मेरे को। जरा इसे देखो, इसके पास तो खुद का कार भी है और ये बहुत ज्यादा अमीर भी है। मैं जा रहा हूँ। काजल तुम प्लीज रुक जाओ, मैं तो तुम्हारे लिए कोशिश तो कर रहा हूँ ना। नहीं, तुम पहले इसके जैसा कार खरीद के दिखाओ, उसके बाद मेरे से बात करना। और तुम तो गाड़ी भी तुम खरीद भी नहीं पाओगे हैं। अरे काजल एक बार ध्यान से सोच लो, इसमें सोचने वाली क्या बात है रामू के बच्चे। तेरे जैसे भिखारी के साथ रहना भी कौन चाहेगा। चलो ड्राइवर यहाँ से जाना है तो तुम चले जाओ, लेकिन देखने एक दिन तुम्हें यहाँ पर आना ही होगा। सच में यार ये लड़कियाँ कितना ज्यादा धोखेबाज होता है। उस लड़की ने मुझे एक कार के लिए छोड़ दिया, अब मैं उस लड़की को अपना घमंड दिखाऊंगा। और मैंने सुना है कि मेहनत करने वालों को कामयाबी जरूर मिलता है। लेकिन दोस्तों मैं भी बहुत ज्यादा मेहनत करता हूँ। एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्लिक तो करना है गाइज। अरे वाह, मेरा तो लकड़ी का मर्सिडीज बन गया। अब मर्सिडीज लेके मैं जाता हूँ उसके पास।